आलू को इस तरह से काटने के मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे थे और काफी टाइम से मेरा भी मन था इसे ट्राई करने का, तो सोचा कि चलो आज ट्राई कर ही लेते हैं। तो सबसे पहले तो आलू को छील लिया है, उसके बाद आलू को इस तरह से शेप में काट लेना है। फिर मैंने वुडन स्क्वायर्स ले लिया जिसको मैंने आलू के दोनों साइड में रख दिया है, और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किसी और पतली चीज का भी यूज कर सकते हो। तो इसकी मदद से मैंने आलू को कुछ इस तरह से काट लिया है, और आलू को इस तरह से काटने के बाद अब इसे डाल देंगे सीधा तेल में। इसे क्रंची होने तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, और फ्राई करने के बाद इस पर चाट मसाला डालकर केचप के साथ सर्व कर लेंगे।